आरडी ने सानू जारी करके मोदी साहब ने आपदा वादे तो भी मुकरे जबान तो भी भजे और किसानों के पिट च छुरा वादा पूरा तो करन दी गल दूर ही रहेगी। तो उन्होंने तो जेडे मतलब कि मार्केट प्राइस वो भी साड़ियां फसलों की तोड़ दी। बोलना तो FCI के मुलाजमान ने सी, मंडीकरण के मुलाजमान ने सी, जां आढ़तियां ने सी जिहदा काम खड़ गया जिहड़े बेरोजगार होणगे। ते कहिंदे जट एवें कई मोढ़े ते धर के ते रेल गड्डियां ते बैठे हिंदुस्तान ट्रैक्टर के उत्ते सोफे ला के, मैं तो देखा नहीं कदे सोफे लगे। इन्होंने तो साढ़े घर भी विवाद पवाद आ घर कहनिया भी सिंगड़ियाँ कहनिया भी तुम सानू तो मड़गाड़ा की बढ़ाई भर दें तो सोफे वाले ट्रैक्टर कितों लियाओगे। भंबल भूसे पा के राजनीतिक पार्टियां रोटियां देख रही हैं, मतलब कि किसान के जज्बातों खेडिया जा रहा है। जे किसान ने असली हमदर्द होंगे तो किसानी मर्दी ना किसानी आहे ना लेंदी, किसानी सलफास खा के किसानी खुदकुशियां करके ना मरदी। सिंह पंजाब दे पंजाब सिंघां दा, सिंह पंजाब दे पंजाब सिंघां दा नहीं, दोवां नूं कर कोई वख सकदा, पर जे इक करन वाला गदार हो जाए तो रब भी नहीं इन्हां नूं गुलाम रख सकदा। हरसिमरत कौर बादल का परिवार कुरबानी वाला परिवार, वो तो रोज देंदे कुरबानी कभी उन्हों का कुरबानी का उन्हों का पैशन है कुरबानी कहना कुरबानी मतलब कि कुरबानी का भगत सिंह वर्गे करके राजगुरु सुखदेव वर्गे करके। ਅਵਾਜ਼ੇ ਕੌਮ ਟੀਵੀ ਦੇਖ ਰਹੇ ਸਾਰੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਹਾਰਦਿਕ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਪਹੁੰਚੇ ਹਾਂ ਮਾਨਸਾ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਦੇ ਪਿੰਡ ਰਾਏਪੁਰ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ ਇਸ ਪਿੰਡ ਦੇ ਵਸਨੀਕ ਗਗਨਦੀਪ ਸਿੰਘ ਦੇ ਨਾਲ, ਜੋ ਕਿ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਾਫੀ ਮਸ਼ਹੂਰ ਨੇ। ਅਤੇ ਪਿਛਲੇ ਦਿਨ ਇੱਕ ਸਿੱਧੂ ਮੂਸੇਵਾਲਾ ਵੱਲੋਂ ਧਰਨਾ ਲਗਾਇਆ ਗਿਆ ਸੀ, ਉੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜੋ ਮਾਈਕ ਫੜ ਕੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸੰਬੋਧਨ ਕੀਤਾ ਉਸ ਦੀ ਕਲਿੱਪ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦੇਖੀ ਗਈ ਸੀ, ਲੱਖਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਵਿੱਚ ਉਸ ਨੂੰ ਦੇਖਿਆ ਸੀ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹ ਨੌਜਵਾਨ ਜਿਹੜਾ ਸੁਰਖੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਇਆ, ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ। ਗਗਨਦੀਪ ਜੀ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਾਡੇ ਚੈਨਲ 'ਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ, ਆਵਾਜ਼ ਕੌਮ ਦੀ ਸਾਰੇ ਚੈਨਲ ਦੇਖ ਰਹੇ ਵੀਰਾਂ ਨੂੰ ਔਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੁਹਾਡੀ ਸਮੁੱਚੀ ਟੀਮ ਨੂੰ ਮੈਂ ਦਿਲ ਦੀਆਂ ਗਹਿਰਾਈਆਂ 'ਚੋਂ ਪਿਆਰ ਭਰੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਕਹਿੰਦੇ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਮੋਦੀ ਖੇਤੀਬਾੜੀ ਸੁਧਾਰ ਬਿੱਲ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਬਾਰੇ ਚਰਚਾ ਕਰਾਂਗੇ। ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿਵੇਂ ਦੇਖਦੇ ਹੋ ਇਹਨਾਂ ਬਿੱਲਾਂ ਨੂੰ, ਵੀ ਕਿਸਾਨ ਲਈ ਇਹ ਕਿਵੇਂ ਘਾਤਕ ਸਿੱਧ ਹੋਣਗੇ ਜਾਂ ਫਾਇਦੇਮੰਦ ਸਿੱਧ ਹੋਣਗੇ ਜਾਂ ਕੀ ਹੈ ਪੂਰੀ ਗੱਲਬਾਤ? ਦੇਖੋ ਜੀ, ਸਰਕਾਰਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਫਾਰਮੂਲੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝਣਾ ਇੱਕ ਕਿਸਾਨ ਦੇ ਬਸ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਚੋਣਾਂ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਜਦੋਂ ਚੋਣਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਉਸ ਟਾਈਮ ਇਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਾਨੂੰ ਉਹਨੂੰ ਚੋਗਾ ਪਾਉਂਦੇ ਆ, ਮਤਲਬ ਕਿ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਵਾਅਦੇ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਬਾਅਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿਣਾ ਪੈਂਦਾ ਕਿ ਉਹ ਤਾਂ ਇੱਕ ਜੁਮਲਾ ਸੀ, ਸਾਡਾ ਜੁਮਲਾ ਬਣ ਜਾਂਦਾ। ਹੁਣ ਕਿਸਾਨ ਜਾਂ ਆਮ ਮਜ਼ਦੂਰ ਹੈ ਜਾਂ ਕੁਛ ਵੀ ਹੈ, ਕੋਈ ਵੀ ਵਰਗ ਹੈ, ਉਹ ਭਰੋਸਾ ਕਰੇ ਤਾਂ ਕਿਤੇ ਕਰੇ। ਜਿਵੇਂ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਆਰਡੀਨੈਂਸਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਚਲੋ ਹੁਣ 2020 ਹੈ, ਜੇ ਅੱਜ ਤੋਂ ਮੈਂ ਪਿੱਛੇ 6 ਸਾਲ ਪਿਛਲੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂ, 2014 ਦੀ ਲੋਕ ਸਭਾ ਚੋਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਾਨਯੋਗ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਨਰਿੰਦਰ ਮੋਦੀ ਜੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਦੋਂ ਕਿਹਾ ਸੀ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਭਾਈਵਾਲ ਪਾਰਟੀਆਂ ਵੀ ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸੀ, ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਸਾਨੂੰ ਬਣਾਓ, ਆ ਸਾਡੀ ਸਪੋਰਟ ਹੈ ਭਾਰਤੀ ਜਨਤਾ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਨਾਲ, ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਮੋਦੀ ਜੀ ਨੂੰ ਕਹਿ ਕੇ, ਮੋਦੀ ਜੀ ਖੁਦ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਵੀ ਅਸੀਂ ਬੈਠਣ ਸਾਰ ਸੱਤਾ ਸੰਭਾਲਣ ਤੋਂ ਤੁਰੰਤ ਬਾਅਦ ਪਹਿਲੀ ਮੀਟਿੰਗ 'ਚ, ਜਦੋਂ ਸਾਡਾ ਪਹਿਲੇ ਸੈਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਜਿਹੜਾ ਡਾਕਟਰ ਸਵਾਮੀਨਾਥਨ ਦੀ ਰਿਪੋਰਟ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਲਾਗੂ ਕਰ ਦੇਵਾਂਗੇ। ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਲਓ ਵੀ 6 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਉਸ ਬਾਅਦ, ਤਾਂ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤਾਂ ਦੁਬਾਰਾ ਵੀ ਜਿੱਤ ਗਏ, ਦੁਬਾਰਾ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਬਣੀ ਹੈ ਸੈਂਟਰ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਪੂਰੇ ਬਹੁਮਤ ਨਾਲ ਬਣੀ ਹੈ। ਅਤੇ ਵਾਅਦਾ ਪੂਰਾ ਤਾਂ ਕਰਨ ਦੀ ਗੱਲ ਦੂਰ ਹੀ ਰਹਿ ਗਈ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤਾਂ ਜਿਹੜੇ ਮਤਲਬ ਕਿ ਮਾਰਕੀਟ ਪ੍ਰਾਈਸ ਸੀ ਉਹ ਵੀ ਸਾਡੀਆਂ ਫਸਲਾਂ ਦੀ ਤੋੜ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਕਿ ਸਮਰਥਨ ਮੁੱਲ ਦਾ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਫਾਇਦਾ ਸੀ। ਦੇਖੋ ਉਹ ਤਾਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅਨੁਸਾਰ ਉਹ ਤਾਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਇਹਦਾ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ, ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਐਵੇਂ ਮੈਂ ਮਤਲਬ ਕਿ ਰੌਲਾ ਪਾ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿਸਾਨੋਂ, ਜੇ ਮੈਂ ਸਿੱਧੀ ਅਤੇ ਸਪਸ਼ਟ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਗੱਲ ਕਹਾਂ, ਮੈਂ ਲੁਕੋਸ਼ ਵੀ ਜਾਂ ਘੁਮਾ ਕੇ ਨਾ ਕਹਾਂ, ਉਹ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਬੋਲਣਾ ਤਾਂ FCI ਦੇ ਮੁਲਾਜ਼ਮਾਂ ਨੇ ਸੀ, ਮੰਡੀਕਰਨ ਦੇ ਮੁਲਾਜ਼ਮਾਂ ਨੇ ਸੀ, ਜਾਂ ਆੜ੍ਹਤੀਆਂ ਨੇ ਸੀ ਜਿਹਦਾ ਕੰਮ ਖੜ ਗਿਆ ਜਿਹੜੇ ਬੇਰੁਜ਼ਗਾਰ ਹੋਣਗੇ। ਅਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਜੱਟ ਐਵੇਂ ਕਈ ਮੋਢੇ 'ਤੇ ਧਰ ਕੇ ਅਤੇ ਰੇਲ ਗੱਡੀਆਂ 'ਤੇ ਬੈਠੇ, ਇਹ ਭਾਰਤੀ ਜਨਤਾ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ, ਉਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਰਕਰ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਵੀ ਇਹ ਤਾਂ ਜੱਟ ਤਾਂ ਐਵੇਂ ਤੁਰਿਆ ਫਿਰਦਾ, ਕਹਿੰਦੇ ਪਟੜੀਆਂ ਬੈਠਾ, ਜਿਹੜੇ ਵਰਗ ਕਹਿੰਦੇ ਇਹ ਤੋਂ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਉਹ ਤਾਂ ਕਿਤੇ ਦਿਖਾਈ ਨਹੀਂ ਦੇ ਰਹੇ, ਆੜ੍ਹਤੀਆਂ ਖਤਮ ਹੋ ਜੂ,
एफ सी आई जिहड़े ये वर्ग खत्म होणगे, मंडीकरण बोर्ड सारे ही चले जाऊगा। कहिंदे ओह जिहड़े उत्थों मोटी कमाई करदे सी ओह खत्म होए, बचोलिए खत्म करे इस तां, ते किसान नूं तां असीं कुछ कहे ही नहीं। पर जे हुण मैं कॉटन बैल्ट है, कॉटन मतलब साडे मालवे दे पिंडां च सारे इधर बठिंडा मानसा साडे पिंडां च, साडे पिंड च तां 6000 एकड़ रकबा जिहड़ा उहदे चों घट्टो घट्ट वी 5000 एकड़ च तां मेरे ख्याल दे विच साडे नरमे ही होणे। कॉटन बैल्ट दी मैं गल करां, नरमे दी समर्थन मुल गुजरात ते ओह महाराष्ट्र वाले साढ़े उस नरमे नूं साडा 200 रुपये का फर्क है, क्योंकि उन्होंने रूं का जिहड़ा रेशा लंबा है, साडा घट है समर्थन। समर्थन मुल तो 1000 रुपये नरमा थले विक रहा है, 4700-4800 रेट है मंडी का। देखो फिर की करांगे भी, दसो आर्डीनेंस जारी हो गया तो फिर यह मिलना 4000 ही ना आ जाए कि फिर किसान तो उदू बाद किसान का वह तो खर्चा हो ही जाता, किन्ने खर्चे ने किन्ने खर्चे किसान के उत्ते पैंदे ने। सो आर्डीनेंसां नूं जारी करके मोदी साहब ने आपदा वादे तो भी मुकरे, जबान तो भी भजे और किसानों के पिट्ठ छुरा भी मरे। तुहानूं की लगता है जिवें प्रदर्शन हो रहे हैं तो इहदी की रूपरेखा होना चाहिए जिहदे नाल सरकार ते प्रभाव पवे ते किसानों नूं इस तो कोई मतलब निजात मिल सके, कोई इहो जिही की रूपरेखा होनी चाहिए प्रदर्शन की? प्रदर्शन की रूपरेखा तो यही है जी, मतलब कि जिहड़ियां साडियां किसान दीआं कत्ती जथेबंदियां ने, कत्ती जथेबंदियां बणियां क्यों, उन्हां च धड़ेबंदी क्यों आई? मतलब कि वह कहिंदे वी साडा जी असी साडे विचार नहीं मिलते, असी मतलब कि एक दूजे नाल स्टेज सांझी नहीं कर सकते, अड्डो अड्ड बैठे ने, जे कर भी लैंदे ने तो कोई चक्कर नहीं, उन्हां दी गल उन्हां दीआं कहण दीआं गल्लां ने। पर वह वख क्यों है? जे मैं कहना भी जे साडे किसान मुढ तो ही एका रखदे फुट ना हुंदी, जे माड़ा है जिहड़ा, जे 10 बंदे च 1 बंदा माड़ा है ना तो माड़ा खड़दा नहीं उत्थे, जे 10 चों 8 माड़े 2 चंगे रह जांदे उत्थे फिर फर्क पैंदा है। भी पहली गल तो कत्ती जथेबंदियां बनिया क्यों, ये जथेबंदियां तुसीं पुछ लो तो गलत ही नहीं आते, पैर ते पानी नहीं पैण दिंदे इस चीज़ में भी साडा तो जी अड्डो अड्ड साडे आ बयान है। जथेबंदियां बनिया तो क्यों बनिया, मतलब कि चौधरां दे भुखे ने जां राजनीतिक लीडरां दे ही पालतू ने, उन्हां दे एजेंडे थले काम करदे आ इत्थों आ। जे एक मैं मुठ हो के गल करन तां सरकार दा की, सरकार तां जे मतलब कि दबा ते छड्ड क्यों नहीं सकदी, सारा कुछ बंद कर सकदी है, सरकार क्यों नहीं कर सकती, सरकार तो इन्हों तोड़ भी सकती है। हाँ एक गल है भी जे कल अज कांग्रेस भी बड़े मतलब कि हिंदुस्तान ट्रैक्टर के उत्ते सोफे ला के, मैं तो देखा नहीं कदे सोफे लगे, इन्होंने तो साडे घर भी विवाद पवाता, घर कहिंदियां भी सिंघणियां कहिंदियां भी तुसीं सानूं तां मड़गाड़ा ते बिठाई फिरदे एवें ते तुसीं आ सोफे वाले ट्रैक्टर किदों लियाओगे, भी इह किसान नहीं हैगे, इह तां इक राजनीतिक लो स्टंट है इन्हां दा। मतलब कि जे इह चाहुण, जे कांग्रेस चाहे आम आदमी दे अरविंद केजरीवाल कल नूं प्रधानमंत्री बनते हैं, राहुल गांधी जी प्रधानमंत्री बनते हैं, कोई होर ममता बनदी, कोई भी अदर थर्ड पर्सन कोई भी आउंदा किसी भी पार्टी का, चलो आ गया सेंटर दे विच सरकार आउंदी है, तो यार की वह इस बिल च सोध नहीं कर सकते जां इहनूं रिजैक्ट नहीं कर सकते, की गल आर्डीनेंस रद्द नहीं हो सकता? हो सकता, पर किसानां नूं इहदे बारे भंबल भूसे च पा के राजनीतिक पार्टियां रोटियां सेक रहियां है, मतलब कि किसान दे जज्बातां नाल खेडिया जा रहा है। जे किसान दे असली हमदर्द होंदे तां किसानी मर्दी ना, किसानी फाहे ना लैंदी, किसानी सलफास खा के, किसानी खुदकुशियां करके ना मरदी। किसान अज हरेक बंदा चौड़ा होके कहिंदा आई एम प्राउड ऑफ आई एम फार्मर, पर नहीं कहना नहीं चाहुंदा कोई। सो इन्हां लीडरां ते कोई भरोसा नहीं किया जा सकता। एक आपां देख रहे हैं, मैं भी जानना जिथे भी धरने प्रदर्शन हो रहे हैं उत्थे बजुर्गों की गिणती ज़्यादा होंदी ते नौजवानों की गिणती बहुत घट होंदी है, तुसीं इस नूं लैके नौजवानों नूं की अपील करना चाहोगे? देखो जी बजुर्ग जाते हैं, नौजवान कुछ तो काम धंधे च भी लगे हुए हैं, यह जी गल नहीं कोई भी जवानी साड़ी मतलब कि इस तो बेमुख होगी या भी जवानी ये सोचना नहीं चाहती। नौजवानों को कम भी है, जिवें हुण मैं भी नौजवान ही हाँगा, मैं भी खेत काम कर रहा, मेरे को समा नहीं हुंदा पानी की बारी सब्जी ला के ना, तुम अणके मणका भिड़ गया, तुम मेरे को ही आ गए, हूँ कई मेरे को है मतलब कि फोन कर, मैं थोड़ा खेत हाँ, मैं जवानी कम भी कर रही है, जवानी ये नहीं जवानी बिजनेस कोई पढ़ रहा है, कोई किसी की सीख्या, कोई घर काम कर रहा है, जो कोई ट्यूशन वगैरह ला रहा, जवानी तो इतों है। कई बंदे कमेंट करते, देखो मतलब कि गलत कमेंट बंदे सत्थां च गल्लां करते, होर भी लैक्चर भी कर रहे हैं फेसबुक से या होर यूट्यूब के चैनल से, कहते कलाकारां ने यह करता। चलो साडा गवांढी पिंड मूसे वाले ने उत्थे इकट्ठ करिया, वीर ने छोटे वीर ने, उत्थे किन्नी जवानी सी, वो टीकियां नाल नहीं मरी, जहरा नशा ना, उत्थे सबूत देता भी असी आपदे हक्कां लई जागृत है जवानी, पर जवानी नूं मोड़ के लियाउणा बंदे दी काबिलियत है, भी तुसीं इक जवान नूं एक बच्चे नूं तुसीं किवें मोड़ के सही दिशा दे सकदे हो, एंगल है जिवें तूत दी छटी, सामने तूत है आपां देख रहे, तूत दे कोले खड़े हां, तूत दी छटी नूं
जिहड़े मर्जी एंगल तो मोड़ के तुसीं टोकरा टोकरी जां कुकड़ां वाला टोकरा कुछ भी बना सकते हो। बच्चा भी एक वह तूती दी छटी वर्गा जिधर मुड़ोगे मुड़ जू। हाँ, बच्चे नौजवान मुंडे जाना चाहते हैं, कुछ तो उत्थे तकलसी भी होंगे, बुढ़े रौला पाउण लगे ने, अनपढ़ बंदे होंगे जिहड़े बजुर्ग पढ़े लिखे उन्हूं मैनूं सहारदे नहीं। मतलब कि की है, नौजवानी कहिंदी है यार भी बिक जांदे आ, जिवें हुण कई किसान यूनियन दे लीडर ने जिहड़े उह बिके होए सामने प्रतख च दिसे होए सामने। मतलब कि इक होंदी है इंटरनल पोलिटिक्स, एक होंदी है पोलिटिक्स, इंटरनल पोलिटिक्स जिहड़ी दिखदी नहीं तो वो सैड तो होंगी है, सामने देखी जाता भी किसान यूनियन के फलाने बनाने, वो कहें यार बिक जाते हैं भी इतने टैग लगता है। वो टैग लग क्यों रहा है? कुछ तो कानवीन होंगी है ना, फिर ही लगता ना। मतलब कि उस करके जवानी कुछ कामों च बिजी है, कुछ पढ़ाई च बिजी है, कोई ट्यूशन लाँदा मैं मुंडिया सारे मिलते ही इतने जोड़े काम, कोई खेत जाना हूँ नरमे की चकाई चलती है, कोई झोने का सीजन है किसी को चार कबाइना है उन्हें कबाइना भी सामने। सो बिजी ने बजुर्ग जोड़े वेले, चलो ताश खेड तो समर्थ, हाँ उन्होंने समर्थन हैगा बजुर्गों को, कहें बापू अच्छ फिर कि बनया झोने कौन कौन धरने के कौन कौन आया कौन कौन बोलिया की विचार बना उत्थे, वो गल तो होंगी है पर नौजवान काम की रुत करके बिजी ने, जो कहते लौट पू जवानी पिछे नहीं हटूगी। एक आप देख रहे जिमें जगह जगह पर किसान जथेबंदियां अलग अलग थावान पर अपना अपना धरना प्रदर्शन कर रही ने, तो थोड़ा की लगता है यदा कोई सेंटर सरकार पर प्रभाव पेगा या दिल्ली जाके पेगा, या मतलब तुम की चाहते भी किस तरह जथेबंदियां होना चाहिए? देखो जी, पहली गल तो यह है भी बंदा 100% सच्चा हो, जदों साडा मकसद है असी किसी बचाना है ना, फिर उत्थे दोगली नीति नहीं होनी चाहिए। एक पासे तो तुसी बचाउण दी गल करदे हो, नाले तुसी बचाउण दा ड्रामा करके बंदे नूं मरवादे हो, तो फिर सोनू लोग की कहणगे? तुहाडा एजेंडा सच ते होना चाहिए, तुसी सच ते खड़ने चाहिए हो। जथेबंदियां बहुत सोहना काम करदियां, घोल जितदे भी है। एक शायर ने बड़ी सोहनी लिखी है, गल लिखी है, जदों महाराजा रणजीत सिंह दी राणी ने जिंद कौर ने सभरावां दी जंग लड़ी, अखीरली अंग्रेज़ों के नाल जंग सी, ते अंग्रेज़ हार भी चुके सी, जिन्ना चिर सिख फौज को गोली छिक्का बरूद रहा तो वह इन्नी बहादरी नाल लड़े कि अंग्रेज़ों के छक्के छड़ाते। शाह मुहम्मद ने भी वो संबंध च कविता लिखी है। पर लाल सिंह ते तेजा सिंह की गदारी ने सिख कौम का वह जिहड़ा जंग सी वह डबोती, उन्हें सरों बरूद की थान से सरों दिती। उत्थे मतलब कि एक शायर ने लिखा उस टाइम की, मैं शायरी दसदा अज की नहीं उस टाइम की, कहिंदा सिंह पंजाब दे पंजाब सिंघां दा, सिंह पंजाब दे पंजाब सिंघां दा, नहीं दोवां नूं कर कोई वख सकदा, पर जे इक करन वाला गदार हो जाए तो रब भी नहीं इन्हां नूं गुलाम रख सकदा। सो गदारियां माड़ियां, पिट्ठ छुरे मारने माड़े आ, सरकारां तां की ने, सरकारां तां झुकणियां, सरकारां किहदे नाल बणदियां? आ उंगली दा पोटा बणाउंदा सरकारां। सो साडे किसान जथेबंदियां दे लीडर पूरे एकमठ हो के इस मसले ते, चलो उन्हां दी आपस दे विच मतभेद ने, बाजारक मतभेद ने, नहीं एक दूजे नाल उन्हां दी साझ बनदी, वह इस मसले ते पूरे इकट्ठे हो के, पंजाब दी जवानी भी उन्हां दे नाल है, बजुर्ग भी नाल है, तो छोटे बच्चे भी नाल ने, सो वह एकमुठ हो के लड़न, पंजाब दे हर एक मैंबर पंजाब दा, चाहे वह दुकानदार है मजदूर है, उन्हां दा साथ देण नूं तैयार है, पर वह जंगीर नूं आपदी जमीर नूं जिंदा रख के लड़नगे तां जित जरूर होवेगी। एक जिवें आपां देखदे आं पार्टियां वालों अपनी जिहड़ी पार्टियां दे झंडे लैके प्रदर्शन किए जा रहे हैं, तां उहनूं तुसीं की देखदे हो? कोई एक दिखावा है जां कोई किसान हितैषी ने, जां जिवें ट्रैक्टर साड़े जा रहे ने, उस चीज़ नूं तुसीं किवें देखदे हो? देखो जी, वह तो मैं पहले कहता भी वह तो रोटियां सेकदे आ। देखो जी, किसान की गल हुण तुसीं कहिंदे हो भी राजनीतिक बंदे की गल, राजनीति तो लोगों का विश्वास ही उठ गया लीडरां तो, क्योंकि मैं मतलब कि खेत नूं आउंदा सी कई तीन चार दिन हो गए, छोटे छोटे बच्चे सीगे, मतलब कि मैं, मेरा खेत बाजे वाले दे राह ते है, सड़क ते बाजे वाले नूं जो सड़क मिलदा वड्डा गेट गुरुद्वारे दा, बाजे वाले दी सड़क नूं जमा एंड सामने, उत्थे सत अठ जवाक सी, उन्हां दी उम्र तकरीबन होनी है 5 तों लेके 7-9 साल तक, वह सैकलां ते सी, छोटियां छोटियां सैकलियां सी, उन्हां दा मतलब कि कोई हो गया उन्हें झगड़ा जां किसी ने एक दूजे दे विच मारिया, वह उन्हां दा रौला पै रिहा, मैं तुरिया आउंदा सी खेत नूं, मैं खड़ गया, वह एक दूजे ते ब्लेम ला रहे थे, कहते तू मारिया तू मारिया, वह कहता सू सौ का गुरुद्वारा सामने है, वह कहता लै सौ का की है, मैं नहीं सौ सू मानता, इन्हें मारिया, कहता मैं भी की गल सौ क्यों नहीं मानता, कहता लै सौ तो कैप्टन खा के मुकर गया, कहता सौ का की है, तो कोई गल, कहता इतने कि जकीन है भी, मतलब कि बच्चों भी, बच्चे भी मतलब जागरूक हो गए, यकीन नहीं कर रहे सौ का, इन्होंने लीडर ने, इन्होंने राजनीतिक पार्टियां के झूठे लीडर ने, हाकमां ने
सौ तो भी विश्वास चकता जिहड़ा कि मतलब कि जे कोई किसी की गलबात होंगी कि ना पंचायत तो निबड़ी तो लोग किसी धार्मिक डेरे ते गुरुद्वारे मंदिर मस्जिद जिथे भी कितने दरगाह होंगी पीर की दरगाह जिथे मनते वो इष्ट जड़े इष्ट उत्थे सौ खा के वह मतलब कि फैसला हो जाता सी। पर मैं वो बच्चों की गल सुन के मैनू हासी भी आई तो मैनू वो तो कुछ सीखने भी मिले कि भी सहु चकी गई वो कहता सहु तो कैप्टन खा के मुकर गया बच्चे ने बड़ी सोहनी गल की कहता सहु तो यार कैप्टन खा के मुकर गया मैं यदी गलते की यकीन करा कहता सहु का की है मैं खा जाना कहता यदा की है भी सहु तो विश्वास उठ गया जी लोगों का। एक जिहड़ा हबीबा हरसिमरत कौर बादल कह रही है कि मैं अस्तीफा देकर बहुत वड्डी किसानों लिए कुरबानी की है उस अस्तीफे को तुसीं किवें देखदे हो? देखो जी बीबा हरसिमरत कौर बादल का परिवार कुरबानियों वाला परिवार वो तो रोज़ देंदे कुरबानी कभी उन्हों का कुरबानी का उन्हों का पैशन है कुरबानी देना कहना कुरबानी मतलब कि कुरबानी तो भगत सिंह वर्गे कर गए राजगुरु सुखदेव वर्गे कर गए जिन्हां ने अहुदे नहीं छड़े हुण किन्ने चिर दा मेरी उम्र किन्नी है 35-36 साल की एज होगी मेरी मैं जिद्दे दा देखदा मैं सब तो पहला किहड़े मुख्यमंत्री च मैनूं सुरत आई किहड़ा मुख्यमंत्री सी उह सी बेअंत सिंह जदों मैनूं माड़ा माड़ा पता लगन लग्या कि पंजाब दे विच मुख्यमंत्री भी कोई चीज़ हुंदी है। बेअंत सिंह तो बाद कौन बनिया? हरचरन बराड़। हरचरन बराड़ तो बाद बनी बीबी रजिंदर कौर भट्ठल। रजिंदर कौर भट्ठल तो बाद 97 च मैनूं पूरी सुरत है भी प्रकाश सिंह बादल जी बने। बादल साहब तो 2002 च कैप्टन साहब बने। कैप्टन तो बाद 2007 विच फिर बादल साहब बने। 12 च फिर बादल साहब बने। हुण फिर कैप्टन साहब बने। उन्होंने तो सियासी रोटियां सेकणियां कोई उन्होंने मतलब कि यह नहीं भी वह कुरबानी दे जां अहुदा छड्या है अहुदे उहदे जदों टाइम सी हुण तां मतलब कि वोटां च पंजाब दीआं च रहि गया उन्होंने इधर मतलब कि चुल्हे वाली छड़ के तंदूर वाली बनी हुए ने भी तंदूर वाली स्वाद है कोई मायना नहीं रखता इन्हां ते यकीन ही नहीं यार। पहली गल तो जिहड़े इन्हां ना कुछ बोल गए उन्हां नूं इन्हां ना समां देता मतलब कि इन्हां ना लोगों ने पंजाब दे ने समां दिता उन्हां नूं कुछ सवारन दे लई समरिया कख नहीं मतलब कि ते फिर वो साढ़े ते जां इह कहण भी असीं कुरबानी कर दें जां कुछ कर देंगे वो यकीन नहीं उही बच्चों वाली गल भी मतलब कि कोई मतलब कि यकीन करना राजनीतिक बंदे ते भरोसा उठ चुके लोगों का। जे आप गल करिए बीजेपी सरकार की पंजाब दे विच मौजूदा हालातों देखते हुए अगे की स्थिति होगी? देखो जी बीजेपी तो हुण संघर्ष कर रही आप खुद जो किसान संघर्ष कर रहे बीजेपी के लीडर ने सो मैं ना नहीं लूँगा मेरी आड़त है जी बीजेपी मानसा जिले के प्रधान दे दुकान उन्होंने मेरी आड़त है वो कहना मैं तो घर बैठा यार मैं तू बाहर भी ना निकली सो क्योंकि मतलब कि जो बीजेपी का संघर्ष बीजेपी का एड्डा बड़ा कोई रोल है नहीं पंजाब दे विच ठीक है उधर सीगा अकाली दल ने गठजोड़ करके वो जितती रही लोग भरोसा किन्ना चिर कर ली। देखो जुमला पार्टी है अमित शाह ने सीधे कहता सी 15-15 लख बारे जो पत्रकार पुछदा रुखा भी बोलिया और कहता वो तो साडा जुमला सी भी एक जुमले सुना के लोग यार आम लोग ने जिहड़े वो लीडर के जुमले सुन नहीं अगली चलो हजे 5 साल होर लुट लो पंजाब नूं होर लुट लो कोई गल नहीं इत्थे बड़े बहुत आए आ पहला अबदाली वर्गे आए किन्ने आए मीर मनू वर्गे आए इत्थे बड़ा बहुत कुछ इत्थे लुटन वाले आए अंग्रेज आए चलो अंग्रेज तो चलो ठीक है फिर भी इन्हां नूं तो चंगे सी जिहड़े होण वाले आ भी लुट लो होर लुट लो 5 साल पर अगली तुहाडी जिहड़ी राजनीतिक पॉलिसी है जां राजनीति है तुहाडी झूठ दा पलंदा नहीं चलना पढ़े लिखी जनरेशन होर जनरेशन पढ़ के अगे आजू तो सानू सवाल जवाब कि सानू सत्थां च फड़ के खिच्चणगे हजे तो सोडे भगत हैगे पिंडां दे विच जिहड़े सोडे पिठपूर दे भी तुसीं किवें बोलोगे तो आने वाला समा भयानक है राजनीति वास्ते भयानक है जिहड़ा सच बोलूगा राजनीतिक समझ समझदे पोलिटिक्स भी मतलब कि सारे करदे आ पोलिटिक्स करके पता नहीं लगता सानू की कर रहे पिठ पिछे गल कुछ होर हुंदी आ मूँह तो कुछ होर कहिंदे राजनीतिक ये आप खुद भी मानदे आ इकट्ठे रहिंदे आ इकट्ठे डाइनिंग टेबल ते इकट्ठी मतलब कि डिनर करते ब्रेकफास्ट सब कुछ कट्ठा है साडे लई वंडियां पाउंदे आ सानू इत्थे पिंडां च लड़ाउंदे आ। अंत दे विच तुसीं किसानां नूं नौजवानां नूं की अपने वल्लों संदेश देना चाहोगे? यही है संदेश भी मिल के रहो संघर्ष लड़ो उस लीडर नूं वोटां पाओ उस राजनीतिक बंदे नूं वोटां पाओ जिहड़ा तुहाडा नां लैके बुलाउंदा तुहानूं पंजाब दे लीडर भी सही रब नूं मन के चलन और सच की राजनीति करन और जिहड़ा सिविल प्रशासन है साडे प्रशासनिक अधिकारी है वह भी यह सोचण भी असी वधिया डंग की रोटी दो टाइम की सानू सरकार की दरबारों तनखाह लेके मिलती है रिश्वतखोरी नू पिछे सिट के चंगे कमां नू चंगे गुणां नू तरजीह दे के इमानदारी नाल भी ऑनेस्ट बन के वह कम करन और जो कि पंजाब का भी भला उन्हां दा भी भला क्योंकि जे
इस तरह ही चली गया तो आने वाले सदियाँ आने वाले कुछ समय च कहना है भी ये पंजाब गुरुआ पीरों की धरती से जर फिर इन्ना इतने पखंड इतने लुट मार क्यों जो कहता गुरबाणी तो कहती है राम ग्यो रावण ग्यो जाको बहु परिवार कहो नानक थिर किसी नहीं सुपने जो संसार सारे लीडर बोलते भोगों पर भी बोलते भी मरना जी सच है जी जाना झूठ है तो फिर जे मरना सच है जाना झूठ है फिर तुम कहदे लई पाप दियां गठनियां वढ़ रहे हो पाप दियां गठनियां वढ़ के लैके कित्थे जाओगे सो किसानां नूं समुचे पंजाब दे वासियां नूं मेरे बन्नियों तो यही अपील है हाथ जोड़ के बेनती है कि चंगे कम्मां तरजीह दिओ धन्नवाद तुहाडा और जिहड़े मैनूं सुणन वाले है उन्हां दा दिल दी गहराइयों तों मैं धन्नवाद करदा तो समुची रूपरेखा बयान के समुची तुसी सोच के जिहड़े पंजाब दे किसान ने वो फैसले लैन किसी बुखलाट च ना आयो क्योंकि राजनीतिक पार्टियां दे बड़े षडयंत्र हुंदे ने वो धर्म दे नाते जां किसी मुद्दे ते मतलब टारगेट करके लोगों को भड़काउणा चाहुंदे ने भड़क्यो ना ते आप दे जज्बातां नूं काबू रख के तुसी पूरे ठंडे ते शांतमई ढंग दे नाल आपां आपदे हक लैणे आ ते लैके रहां क्योंकि ये एक सानू सुतंत्रता साडे देश दी असी मौलिक अधिकारां दी वरतों करदे हुए आपदे हक जरूर लेके रहेंगे सो सारे वीरां दा धन्नवाद।